सो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है फरहान और आप देख रहे हैं एपी एनिमेशन। तो आज का ट्यूटोरियल जो कि बहुत ही मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि आज के ट्यूटोरियल में हम जो मोस्टली लोग प्रॉब्लम फेस करते हैं, बेक साउंड फॉर एफ कर्व। ठीक है, जो प्रीवियस वर्जन था उसमें हम क्या करते थे कि ब्लेंड शेप बनाते थे और उसे एक ब्लेंड शेप पे की फ्रेम लगाते थे, फिर उसे बेक साउंड फॉर एफ कर्व करते थे। ठीक है, अभी लेकिन लेटेस्ट वर्जन में ये प्रॉब्लम आ रही है कि इसमें बेक साउंड जो है वो मिसिंग है। ठीक है, सो लेट्स सी हम ये हमारे पास जो कि है ब्लेंडर का लेटेस्ट वर्जन। ओके, तो हम इसमें पहले छोटी सी एग्जांपल देख लेते हैं मंकी पे। ठीक है, तो मंकी पे आते हैं, इसके हम प्लान बना लेते हैं। यहाँ पे आया मैंने ऑब्जेक्ट को पकड़ा, यहाँ पे शेप कीज में आया, प्लस के बटन पर किया क्लिक एंड देन अगेन किया क्लिक, यहाँ पे किया स्माइल। ओके, तो इसे वैल्यू को कर दिया इंक्रीज 1 पे एंड टैब इनटू एडिट मोड। यहाँ से प्रोपोर्शनल एडिटिंग कर लेनी है ऑन, यहाँ पे एक्सिस कर लेनी है ऑन और यहाँ पे मुझे स्माइल ले आनी है। ठीक है, यू कैन सी स्माइल और यहाँ हम इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। ओके, अभी हमारे पास एक ब्लेंड शेप बन गया। ओके, तो यहाँ पे हम लगा लिया है, अगेन ब्लेंड शेप लगाते हैं, इसका इसे पे हम फुली 1 कर देते हैं। ठीक है, तो इसे हम करते हैं यहाँ पे शॉर्ट। नाइस, तो अब हमने जाना है, यहाँ से ड्रैग करना है सिंगल और यहाँ पे आना है हमने टाइमलाइन में। तो मेक श्योर कि आप की फ्रेम के जो फ्रेम है फ्रेम नंबर 1 पे हो। ठीक है, और यहाँ पे की फ्रेम, यहाँ पे वैल्यू पे जाकर आई प्रेस करें तो यहाँ पे हमारे पास देखेंगे कि की फ्रेम लग चुका है। ठीक है, सेम वैसे ही स्माइल पे जाएंगे, यहाँ पे लगा देंगे की फ्रेम। ओके, अब यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे वीडियो सीक्वेंस एडिटर। ठीक है, तो यहाँ पे ऐड शिफ्ट ए, ऐड साउंड, और जहाँ पे हमारा साउंड पड़ा है वो हम सेलेक्ट कर लेते हैं। लाइक मेरे पास साउंड जो पड़ा है वो है, मैं फाइंड कर लूँ, ये मैंने रैंडमली बनाया हुआ था, तो मैं यहाँ से थोड़ा सा इसे कट कर लूँ। तो यहाँ से हम नाइफ से करते हैं कट एंड डिलीट, तो जहाँ पे हमें साउंड चाहिए उस फ्रेम पे। ओके, तो कुछ साउंड जो मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया है, शिफ्ट ए से ऐड साउंड, जहाँ पे आपको साउंड पड़ा क्लिक करें, साउंड आपका आ जाएगा इधर। ठीक है, तो आपने जाना है वापस से ग्राफ एडिटर में। ठीक है, तब यहाँ से देखें हमारे पास, जैसे हम की पे प्रेस किए थे, यहाँ पे हमारे पास ओल्ड ओल्ड वर्जन में यहाँ पे हमारे पास होता था बेक टू साउंड एफ कर्व। ठीक है, तो मैं अभी दिखाता हूँ आपको। ओके, 9LTS जो कि ओपन कर लिया है, यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको, जो कि ये ओल्ड वर्जन है। जैसे हम जाते थे यहाँ पे ग्राफ एडिटर में, ठीक है, तो जैसे हम की पे प्रेस करते थे तो यहाँ पे बेक साउंड टू एफ कर्व आ जाता था। इस पे करेंगे हम क्लिक, जैसे हमने इस पे किया क्लिक तो एक विंडो ओपन होगी। इसमें हम विंडो ओपन हुई तो हम इस पे अपना जो साउंड जो है वो फाइंड करेंगे, यहाँ पे पड़ेगा। ठीक है, तो हमने यहाँ पे साउंड जो है वो एक्टिव कर लिया है। ठीक है, तो जैसे हम प्ले पे बटन के पर क्लिक करते हैं, देखें अस्सलामुअलैकुम। अब ये जो साउंड जो है वो बेक हो Fire. चुका है ब्लेंड, लेकिन लेटेस्ट वर्जन में ऐसा कुछ नहीं है। तो चलिए जाते हैं लेटेस्ट वर्जन में। तो यहाँ पे मैं ब्लेंडर के लेटेस्ट वर्जन में आ चुका हूँ। तो जैसे हम यहाँ पे की के बटन पे प्रेस करते हैं तो यहाँ पे देखें हमारे पास कहीं पे भी बेक साउंड टू एफ कर नहीं आ रहे हैं। क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि ब्लेंडर के जो डेवलपर हैं उन्होंने इस चीज़ को थोड़ा सा एडवांस लेवल कर दिया, एडवांस लेवल पे ले गए हैं। ठीक है, तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे आपको सब कुछ मिलेगा। ओके, तो आपने जाना है चैनल पे, तो यहाँ पे करना है बेक चैनल पे क्लिक। जैसे क्लिक करेंगे तो हमारा जो कि बेक हो चुका है, लेकिन अभी ये काम नहीं करेगा, हम चेक कर लेना है। जैसे प्ले के बटन पे किया क्लिक एंड चेक करें, अस्सलामुअलैकुम। अभी साउंड तो हमारा चल रहा है, मैं लेकिन हूँ आयर। इसकी ब्लैंक शेप्स है वो कोको साउंड के अकॉर्डिंग आयर। जो कि काम नहीं। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, बेक करने के बाद वापस से चैनल पे करेंगे क्लिक एंड देन जाएंगे साउंड टू सैंपल। ठीक है, जैसे साउंड टू सैंपल पे क्लिक करेंगे हमारे पास सेम विंडो वही ओपन हो जाएगी जो ओल्ड वर्जन में होती थी बेक साउंड टू क्लिक करने के बाद। ठीक है, तो यहाँ से हम वो साउंड कर लेंगे सिलेक्ट एंड देन ओके कर देंगे। ये देखें हमारे पास यहाँ पे साउंड जो हमारा प्रॉपर्ली आ चुका है, और इस लिहाज से हमारी जो ब्लेंड शेप्स हैं जो की है वो वर्क करेंगे। हम जैसे प्ले के बटन पे करते हैं क्लिक,
नाउ यू कैन सी तो बिल्कुल ही परफेक्टली हमारी जो है काम करने लग गई हैं। ओके, सो आई होप आपको ये ट्यूटोरियल बहुत ही मजेदार लगा होगा। जो भी आप प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, उम्मीद है कि आपकी वो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी होगी। तो एफ एनिमेशन के साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, ऐसे ही मजेदार सी वीडियो आपके तक पहुंचती रहेंगी। तो ज्यादा से ज्यादा चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब फॉर मोर अपडेट।